आज मैं आपको नेक्सो एफएफ का सभी मटेरियल देने वाला हूँ। लाइक आपने नेक्सो भाई का वीडियो देखे ही होंगे या आपने अदर यूट्यूबर का वीडियो देखा होंगे, क्योंकि वो अच्छे से अपना वीडियो एडिट करते हैं और उसमें बहुत ही अच्छे खासे यहाँ पे साउंड इफेक्ट और मीम्स का यूज किया जाता है, जो कि ट्रेंडिंग में रहता है और देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा और इंगेजिंग लगता है। इस प्रकार का मीम उसमें यूज किया रहता है, जिससे वीडियो काफ़ी ज़्यादा एट्रैक्टिव लगता है। तो आज के वीडियो में मैं आपको नेक्सो भाई जैसा सारे मटेरियल देने वाला हूँ। जो लाइक यहाँ पे साउंड इफेक्ट हो गया, यहाँ पे मीम्स हो गए, यहाँ पे अलग अलग यहाँ पे डायजेक्शन हो गए, सारे मैं आपको आज के वीडियो में देने वाला हूँ। बट गाइस उससे पहले आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको इस तरीके का यहाँ पे वीडियो देखने के लिए मिल जाएगा और आप कमेंट कर दीजिएगा। अगर आपको नेक्सो भाई जैसा वीडियो एडिट करना सीखना है तो आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं सिंपली इसका वीडियो ला दूंगा और अभी इस तरीके से नेक्स्ट लेवल का मैं वीडियो एडिट करना आपको सिखा दूंगा। तो चलिए लेट स्टार्ट आवर वीडियो। साउंड इफेक्ट और मीम्स डाउनलोड करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ गाइस, अगर आपको भी अगर वीडियो आप शूट करना चाहते हो तो उसमें आपको न्यू पीरियड आना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इसके लिए सिंपली आपको क्या करना है, अपने गेम को हम सिंपली यहाँ पे ओपन कर लेंगे और यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे आपको एक ही को टिक मार्क करना है और आपको गेम स्टार्ट कर देना है, जिससे यहाँ पे आपका बोर्ड क्लियर आएगा और इसी तरीके से आप यहाँ पे शूट कर सकते हो अपना गेम प्ले का वीडियो। तो चलिए अब हम बात करते हैं सिंपली से आप इस प्रकार का साउंड इफेक्ट और मीम्स कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। क्या बोलूं मैं इस पे। मैं आपको कुछ इस प्रकार का यहाँ पे आप देख लीजिएगा, यहाँ पे लाइक ऐसा और ऐसा साउंड इफेक्ट मैं आपको देने वाला हूँ। ऐसा ही मीम आपको मैं देने वाला हूँ और इससे भी ज़्यादा यहाँ पे पूरे बहुत सारे मीम देने वाला हूँ। इसके लिए सिंपली आपको कोई भी पे नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है। सिंपली आपको क्या करना है, जो भी आप वीडियो अभी वॉच कर रहे हो उसके आपको डिस्क्रिप्शन में जाना है और यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा सिंपली टेलीग्राम का लिंक, यहाँ पे आप जा सकते हो या अदरवाइज आप जाके सिंपली सर्च कर सकते हो ऑल गेमिंग 4.0। आप टेलीग्राम पे सर्च कीजिएगा, आ जाएगा और वहाँ पे चले जाना है। यहाँ पे आपको सारे साउंड इफेक्ट देखने के लिए मिल जाएगा विथ नेम के साथ और यहाँ पे मीम्स भी देखने के लिए मिल जाएगा। और गाइस आपको जो भी और रिक्वायरमेंट है वो कमेंट कर दीजिएगा, मैं सिंपली यहाँ पे अपलोड कर दूँगा। आप यहाँ से जाके ईजी से डाउनलोड करके यूज कर सकते हो।